हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको आपके मोबाइल के ब्राउज़र में जाना पड़ेगा। वहाँ गूगल में आपको सर्च करना है FDMR, और जो आपका नाम है वो, मेरा नाम समीर है तो मैं समीर रिंगटोन, आपके नाम के बाद रिंगटोन लिखना और ये सर्च करें। ये सबसे पहले आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आएगा क्लिक हेयर टू गो टू डाउनलोड पेज, इस पे आप क्लिक करें। इस पे क्लिक करने के बाद ये आएगा टू डाउनलोड रिंगटोन, डाउनलोड पे क्लिक करें। आप अगर आपको सुनना है तो प्ले ऑनलाइन भी कर सकते हैं, मैं यहाँ डाउनलोड करता हूँ। ये डाउनलोड हो गया, सुनते हैं। Hello, Mr. Samir. Please receive the call. Someone is calling you. Hello, Mr. Samir. Please receive. उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक और कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको कोई चीज़ सवाल वगैरह पूछना हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जो मैं वीडियो छोड़ूँ अपलोड करूँ तो वो आप तक पहुंच जाए। शुक्रिया।